नमस्कार दोस्तों, मैं प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं अपने नए यूट्यूब चैनल प्रशांत टॉक में। दोस्तों आज हम आप लोगों को दिखाएंगे प्रयागराज के सिविल लाइंस एरिया को और साथ में ही वहां के बिल्डिंग्स, पेंटिंग्स, डिवाइडर्स और साथ में ही रोड क्वालिटी को। तो वीडियो को आप पूरा देख के जान सकते हैं कि प्रयागराज सिविल लाइंस की क्या स्थिति है। और चैनल को सब्सक्राइब करके आप वीडियो को लाइक करें ताकि आपको आगे भी प्रयागराज के बारे में अपडेट मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं।